हाउ टू फिक्स रेडमी गो इनकमिंग कॉल साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, अगर आपके फ़ोन पे ठीक है इनकमिंग कॉल आते हैं और आपको कोई भी साउंड जो है सुनाई नहीं देते अपने फ़ोन पे, तो यहाँ पर प्रॉब्लम किस चीज़ का हो सकते हैं। आज के इस वीडियो पर दोस्तों हम यही चीज़ डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो आप भी दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखें और जो भी मैं आपको सॉल्यूशन बताने वाला हूँ उसको फॉलो कीजिए और आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स्ड हो जाएगा। ठीक है, इनकमिंग कॉल साउंड पे अगर कोई भी प्रॉब्लम है आप इस वीडियो को देख सकते हैं और सॉल्यूशन को फॉलो कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर हमें ट्विटर पर फॉलो करके ही मैसेज कीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हमें यहाँ पे करना क्या होगा, अगर इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम आ जाते तो एक बार फ़ोन को रिस्टार्ट करके देखिए। सबसे अच्छा और सबसे बेटर और बेसिक सॉल्यूशन, फ़ोन को रिस्टार्ट। तो रिस्टार्ट करके देखिए, अगर रिस्टार्ट से काम बन जाता है तो ठीक है। अगर रिस्टार्ट से भी प्रॉब्लम आ रहा है, रिस्टार्ट करने के बाद भी प्रॉब्लम जो है फिक्स नहीं हो रहा है, तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, आप DND मोड को यहाँ पर बंद कर दीजिए। ठीक है, आपके जो यहाँ पर दोस्तों मोड है, मैं आपको सेटिंग पर जाके बता देता हूँ क्लियरली। तो साउंड एंड वाइब्रेशन पर जाइए और टैप कीजिए साइलेंट एंड DND मोड पे, और उसके बाद यहाँ पे रेगुलर मोड पे होना चाहिए आपके फ़ोन। रेगुलर मोड पे होने के साथ साथ दोस्तों आपके फ़ोन पे कोई रिंगटोन भी आप सेलेक्ट करके रख दीजिए। ठीक है, कोई रिंगटोन यहाँ पर आप सेलेक्ट कीजिए जाके, ताकि आपको कोई भी इनकमिंग कॉल आते वक्त उसके साउंड सुनाई दे। ठीक है, तो इस तरीके से आप वहाँ पर सेट कीजिए। और यहाँ पे सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात, रिंग वॉल्यूम, इसको आप इंक्रीज़ कर दीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंक्रीज़ करने का ऑप्शन कहाँ पे है। सबसे पहला ऑप्शन रिंग वॉल्यूम, उसको इंक्रीज़ करें। उसके बाद दोस्तों चेक करके देखिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। ठीक है, अगर फिर भी प्रॉब्लम आते हैं, स्क्रॉल डाउन कीजिए, मैनेज ऐप पर जाइए और दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा फ़ोन सर्विस। तो फ़ोन सर्विस को एक बार क्लियर कर दीजिए। ठीक है, उसके लिए दोस्तों आपको जाना है यहाँ पे नीचे में मैनेज ऐप पर जाके फ़ोन सर्विस सेलेक्ट करना है, फोर्स स्टॉप करना है, ओके करना है, क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके कर देना है। उसके बाद रीट्राई करके देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ पे इनकमिंग कॉल प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हैं। बाई एनी चांस अगर आपको दोबारा से सेम प्रॉब्लम आते हैं, अबाउट फ़ोन पर जाइए, सिस्टम अपडेट कर लीजिए। ठीक है, सिस्टम अपडेट करने के बाद दोस्तों आपका जो ये प्रॉब्लम है डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा और आपको कोई भी दिक्कतें नहीं होगा। ठीक है, तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।